नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस दिन अल्लाह ताला ने ज़मीन व आसमान पैदा किए उस दिन रहमत के 100 हिस्से पैदा फरमाए। हर हिस्सा रहमत की वुसअत ज़मीन व आसमान के बराबर है। फिर अल्लाह ताला ने एक रहमत मखलूक़ात में तकसीम कर दी और 99 रहमतें अपने पास रखीं। क़यामत के दिन ये एक रहमत भी 99 रहमतों के साथ मिलाकर 100 पूरी करेगा। फिर ये पूरी 100 रहमतें अपने ख़ास बंदों को अता फ़रमाएगा।